ਮਾਨੂ ਦੇ ਕਤਲ ਦੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਰਚਣ ਵਾਲੇ ਭਾਰਤੀ ਨਾਗਰਿਕ ਨikhil Gupta ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਝਟਕਾ। ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਕੌਂਕੇ ਦੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚੀ ਅਕਾਲੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ। ਕੌਮਾਂਤਰੀ ਨਿਆਂ ਅਦਾਲਤ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਖਿਲਾਫ ਕੇਸ ਦੀ ਸੁਣਵਾਈ ਸ਼ੁਰੂ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਸਿੱਖ ਆਗੂ ਗੁਰਪਤਵੰਤ ਸਿੰਘ ਪੰਨੂ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਰਚਣ ਦੇ ਮੁਲਜ਼ਮ ਭਾਰਤੀ ਨਾਗਰਿਕ ਨikhil Gupta ਨੂੰ ਸਬੂਤ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਵਾਉਣ ਦੀ ਬੇਨਤੀ ਨੂੰ ਅਮਰੀਕੀ ਜੱਜ ਨੇ ਰੱਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਜੱਜ ਵਿਕਟਰ ਮਰੇਰੋ ਨੇ ਅੱਜ ਆਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਗੁਪਤਾ ਦੇ ਵਕੀਲ ਦੀ ਇਸ ਕੇਸ ਵਿੱਚ ਸਬੂਤ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਨ ਦੀ ਬੇਨਤੀ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। 52 ਸਾਲਾ ਗੁਪਤਾ ਤੇ ਸੰਘੀ ਵਕੀਲਾਂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਨਵੰਬਰ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਸਿੱਖ ਆਗੂ ਗੁਰਪਤਵੰਤ ਸਿੰਘ ਪੰਨੂ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕਰਮਚਾਰੀ ਨਾਲ ਸਹਿਯੋਗ ਕਰਨ ਦਾ ਦੋਸ਼ ਲਗਾਇਆ ਸੀ। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਾਦਲ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਅੱਜ ਸ਼ਹੀਦ ਜਥੇਦਾਰ ਭਾਈ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਕੌਂਕੇ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚੇ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਉਹਨਾਂ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ਼ ਦਿਵਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਆਖੀ ਅਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਿਵਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਾਦਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜ੍ਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਨਾਲ ਐਡਵੋਕੇਟ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਧਾਮੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ, ਸਰਦਾਰ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਭੁੰਦੜ ਅਤੇ ਸੀਨੀਅਰ ਅਕਾਲੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰ ਸੀ। ਅੱਜ ਜਥੇਦਾਰ ਕੌਂਕੇ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਮੈਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਅਤੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ। ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੀ ਸਮਝੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਆ ਪਰਿਵਾਰ ਪੰਥ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਅਤੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਮੈਂ ਅਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ AGBC ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪੂਰਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਲੀਗਲ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਸੀਂ ਟੌਪ ਦੀ ਟੀਮ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਤਹਿ ਤੱਕ ਜਾਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਇਨਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਸਮੁੱਚਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਅਤੇ AGBC ਦੀ ਟੀਮ ਅਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਵੀ ਜਾਣਾ ਪਏ ਕੋਈ ਕੋਰਟ ਜਾਣਾ ਪਏ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਸਟੈਪ ਕਰਨਾ ਪਏ ਅਸੀਂ ਉਹ ਚੱਕਾਂਗੇ। ਕੌਮਾਂਤਰੀ ਨਿਆਂ ਅਦਾਲਤ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਖਿਲਾਫ਼ ਕੇਸ ਦੀ ਸੁਣਵਾਈ ਅੱਜ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਦੱਖਣੀ ਅਫਰੀਕਾ ਨੇ ਇਜ਼ਰਾਈਲ 'ਤੇ ਦੋਸ਼ ਲਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਗਾਜ਼ਾ ਜੰਗ ਦੇ ਬਹਾਨੇ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਂਝ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਨੇ ਦੋਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਨਕਾਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਦੱਖਣੀ ਅਫਰੀਕਾ ਨੇ ਕੌਮਾਂਤਰੀ ਅਦਾਲਤ ਨੂੰ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਤੁਰੰਤ ਦਖਲ ਦੇਣ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਨੂੰ ਗਾਜ਼ਾ ਪੱਟੀ ਵਿੱਚ ਹਮਲੇ ਫੌਰੀ ਰੋਕਣ ਦੇ ਹੁਕਮ ਜਾਰੀ ਕਰੇ। ਦੱਖਣੀ ਅਫਰੀਕਾ ਨੇ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੀ ਫਲਸਤੀਨੀਆਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਰੰਗ ਭੇਦ ਹਕੂਮਤ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅਫਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀ ਗੋਰਿਆਂ ਨੇ ਅਸ਼ਵੇਤਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਰਹਿਣ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਭਲਕੇ ਵੀ ਕੇਸ 'ਤੇ ਸੁਣਵਾਈ ਹੋਵੇਗੀ। ਕੇਸ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੋਣ ਵਿੱਚ ਕਈ ਹਫ਼ਤੇ ਲੱਗ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਕੇਸ ਦੀ ਸੁਣਵਾਈ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਬਾਹਰ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਅਤੇ ਫਲਸਤੀਨ ਪੱਖੀ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਸਨ। ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਅਤੇ ਕੌਮਾਂਤਰੀ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨਲਾਂ ਨੂੰ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਅਤੇ ਪੱਖਪਾਤੀ ਕਰਾਰ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਨੇ ਹਮਾਸ ਖਿਲਾਫ਼ ਫੌਜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਨੂੰ ਜਾਇਜ਼ ਠਹਿਰਾਉਣ ਲਈ ਆਪਣੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਾਨੂੰਨੀ ਟੀਮ ਭੇਜੀ ਹੈ। ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇਤਨਯਾਹੂ ਨੇ ਬੁੱਧਵਾਰ ਰਾਤ ਵੀਡੀਓ ਬਿਆਨ ਜਾਰੀ ਕਰਕੇ ਫੌਜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਦਾ ਬਚਾਅ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗਾਜ਼ਾ ਉੱਪਰ ਪੱਕੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ੇ ਦਾ ਕੋਈ ਇਰਾਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀਕੇ ਨੇ ਨਵੰਬਰ 1984 ਸਿੱਖ ਕਤਲੇਆਮ ਦੌਰਾਨ ਉੱਤਮ ਨਗਰ ਵਿਖੇ 2 ਨਵੰਬਰ 1984 ਨੂੰ ਸੱਜਣ ਕੁਮਾਰ ਅਤੇ ਭੀੜ ਵੱਲੋਂ ਦੋਹਰੇ ਕਤਲ ਕਰਕੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਸੋਹਰਾ ਜਵਾਈ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਗਵਾਹੀ ਦੇਣ 'ਤੇ ਗਵਾਹ ਬੀਬੀ ਹਰਜੀਤ ਕੌਰ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੱਜਣ ਕੁਮਾਰ ਕੇਸ ਵਿੱਚ ਮਾਮੂਲੀ ਧਾਰਾਵਾਂ ਲਾਈਆਂ ਗਈਆਂ। ਇਹ ਗਵਾਹੀ ਇਸ ਕੇਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਬਣਾਏਗੀ ਅਤੇ ਸੱਜਣ ਕੁਮਾਰ ਨੂੰ ਉਸਦੇ ਕੀਤੇ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦਿਵਾਉਣ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਸੱਜਣ ਕੁਮਾਰ ਕੇਸ ਜਿਹਦੇ 'ਚੋਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ 302 ਹਟੀ ਆ ਔਰ ਉਸ 'ਤੇ ਹਲਕੀਆਂ ਧਾਰਾਵਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਧਾਰਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਜਨਕਪੁਰੀ ਦੀ FIR ਸੀ 227/92 ਅਤੇ 264/92। ਇਹਦੇ 'ਚ ਦੋ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਕਤਲ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਸਾਰ ਸੋਹਣ ਸਿੰਘ ਔਰ ਸਾਰ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ। ਸਾਰ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਿਸਿਜ਼ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਪਰੋਚ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੰਮਣ ਆਏ ਨੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸਿਸਟ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਬਿਆਨ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹਰਜੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਦਾ। ਔਰ ਹਰਜੀਤ ਕੌਰ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਅੱਜ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਏ ਨੇ, ਅੱਜ ਰਾਊਜ਼ ਐਵਨਿਊ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਏ ਨੇ ਇਸੇ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸਿਸਟ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੇਸ ਢਿੱਲਾ ਹੋਇਆ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸ 'ਚ 302 ਤੋਂ ਉਹ ਹਲਕੀਆਂ ਦਫਾਵਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ, ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਜੋ
हरजीत कौर होर ने जो अज बयान दिते ने, मैं समझदा कि उहदे करके केस नूं मजबूती मिली और जिहड़ा इहदे ढिल्लापन आ रहा सीगा ये दूर होएगा और हर किस्म की असिस्टेंस असी इन्हां नूं दित्ती है और अगे तो भी जो असिस्टेंस चाहीदी होएगी असी जरूर प्रोवाइड करावांगे और इस केस की पैरवाई असी जरूर करांगे। कांग्रेस ने कहा है कि राहुल गांधी की अगुवाई वाली भारत जोड़ो न्याय यात्रा मणिपुर की राजधानी इंफाल की बजाय 14 जनवरी नूं मणिपुर के थोंबल जिले के एक निजी मैदान तो शुरू होगी। मणिपुर कांग्रेस के प्रधान किशम मेघचंदर ने कहा कि इंफाल के हटा कांगजेबंग मैदान तो यात्रा शुरू करने की इजाजत मंगी गई सी, पर सूबा सरकार ने कुछ शर्तों नाल इसकी इजाजत दी। इस कारण पहलां तो तय स्थान तो 34 किलोमीटर की दूरी से स्थित स्थान विच आखिरी समय विच बदलाव करना पिया। उन्होंने कहा कि असी 2 जनवरी नूं सूबा सरकार नूं इंफाल विच भारत जोड़ो न्याय यात्रा नूं हटा कांगजेबंग मैदान तो हरी झंडी विखा के रवाना करन दी इजाजत देन दा प्रस्ताव दिता सी। असी यह भी ऐलान किया कि यात्रा इंफाल तो शुरू होवेगी अते मुंबई विच खत्म होवेगी। असी इस संबंध विच 10 जनवरी नूं मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह नाल मुलाकात कीती सी, पर सानूं दस्सिया गया कि इजाजत नहीं दिती जाएगी। उस रात बाद विच हटा कांगजेबंग मैदान लिए इजाजत देने का हुक्म जारी किया गया सी, पर लोगों की गिनती सीमित कर दी गई सी। मेघचंदर ने कहा कि सूबे की कांग्रेस की एक टीम ने मुख्य सकत्र विनीत जोशी, पुलिस डायरैक्टर जनरल राजीव सिंह, इंफाल पूर्वी के डिप्टी कमिश्नर और पुलिस सुपरडेंट नाल मुड़ मुलाकात की। उन्होंने कहा कि सानू दस्या गया कि समागम वाली थां ते 1000 तो वध लोगों नूं आउण दी इजाजत नहीं होगी। असी इजाजत ना मिलने तो चिंतित सी। थोंबल के डिप्टी कमिश्नर ने वीरवार देर रात जिले के खोंगजोम खेतर के एक निजी मैदान तो यात्रा नूं हरी झंडी विखा के रवाना करन दी इजाजत दिती। मेघचंदर ने कहा कि कांग्रेस प्रधान मल्लिकार्जुन खड़गे उत्थों यात्रा नूं हरी झंडी विखा के रवाना करनगे। सूबे के एक होर कांग्रेसी नेता ने कहा कि स्थान बदलन कारण यात्रा के रूट में कोई तब्दीली नहीं होगी। यह यात्रा 14 जनवरी मणिपुर तो शुरू होगी तो 20 मार्च मुंबई में समाप्त होगी। ये 15 सूबों के 110 जिले चो लंघते हुए 67 दिनों 6713 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। RSS के मुख्य प्रचारक प्रमोद कुमार ने अज श्री आनंदपुर साहिब पुज के तख्त श्री केसगढ़ साहिब के जथेदार ज्ञानी सुल्तान सिंह के नाम का अयोध्या विच श्री राम मंदिर के उद्घाटनी समारोह का सद्दा पत्र दिता। ज्ञानी सुल्तान सिंह के विदेश विच होण कारण सद्दा पत्र तख्त श्री केसगढ़ साहिब के मैनेजर गुरप्रीत सिंह रोडे ने प्राप्त किया। इस मौके RSS के भाजपा आगू नरेश कुमार, अनुरूप कुमार, पंजाब खेती विरासत के निर्देशक सुरेंद्र सिंह, एडवोकेट गगनदीप भारद्वाज मौजूद सन। दस दिए कि कांग्रेस की मुख्य लीडरशिप ने इस समागम नूं भाजपा का समागम दसदिया किनारा कर लिया है। कौमी घट गिनती कमीशन ने श्री अकाल तख्त साहिब के सबका कार्यकारी जथेदार भाई गुरदेव सिंह कोंके की हत्या के मामले पर नोटिस लिया है। कमीशन ने इस संबंधी पंजाब सरकार तो 20 जनवरी तक रिपोर्ट मंग ली है। इस संबंधी केंद्रीय श्री गुरु सिंह सभा के प्रधान प्रोफेसर श्याम सिंह ते जनरल सकत्तर खुशहाल सिंह ने कौमी घट गिनती कमीशन नूं पत्र लिखिया सी, जिस तो बाद केंद्र सरकार के अंडर सैकटरी सुमन कुमार ने पंजाब के मुख्य सकत्तर नूं पत्र लिख के रिपोर्ट मंगी है। केंद्र सरकार ने पंजाब सरकार तो पूछा है कि उसने इस मामले पर हुण तक की कार्रवाई की है। केंद्रीय श्री गुरु सिंह सभा ने घट गिनती कमीशन वालों रिपोर्ट मंगे जाने का स्वागत किया है। सभा के प्रधान प्रोफेसर श्याम सिंह ने कहा कि घट गिनती कमीशन पंजाब सरकार को अगली कार्रवाई करन संबंधी हदायत देवे। केंद्रीय श्री गुरु सिंह सभा ने कमीशन के मुखी इकबाल सिंह लालपुरा नूं लिखे पत्र विच कहा सी कि जथेदार का कतल मनुखी हकों की घोर उलंघना है, इस करके केंद्र सरकार को इस मामले में दखल दे के मुलजमान विरुद्ध तुरंत कार्रवाई करवानी चाहिए है। अकाली लीडर विक्रम मजीठिया नूं मुड़ तो समन जारी होया है। NDPS एक्ट तहत मोहाली विच 2 साल पहला दर्ज किए गए केस की जांच लई पिछले दिन ही पटियाला के DIG हरचंद सिंह भुल्लर की अगवाई हेठ नवी स्पैशल इन्वेस्टिगेशन टीम गठित की गई सी, जिस वल्लों कार्रवाई शुरू कर दी गई है। सिट ने सबका अकाली मंत्री विक्रम सिंह मजीठिया नूं पुछ पड़ताल लई 16 जनवरी पटियाला स्थित DIG दे दफ्तर विच पेश होने लई कहा है। उंज इस केस की पुछ पड़ताल लई भावें मजीठिया तो 18 दसंबर अते 30 दसंबर नूं 2 वारी पटियाला विच ही पुछ पड़ताल की जा चुकी है, पर उदों इस सिट के मुखी ADGP मुखविंदर सिंह छीना सन। छीना दे 31 दसंबर नूं सेवामुक्त होने उपरांत सरकार वल्लों DIG हरचंद सिंह भुल्लर की अगवाई हेठ नवी सिट बनाई गई है, जिस विच पटियाला दे SSP वरुण शर्मा ते धूरी दे SP योगेश शर्मा नूं नवे मैंबरां वजों शामिल किया गया सी, जिन्हां ने हुण विक्रम मजीठिया नूं 16 जनवरी नूं तलब किया है।
दिल्ली कमेटी वालों भाई गुरदेव सिंह कौंके के शहीदी समागम से पास किए गए मतियां का श्रोमणी अकाली दल बादल ने सख्त विरोध किया है। इससे परमजीत सिंह सरना प्रधान श्रोमणी अकाली दल दिल्ली इकाई ने दिल्ली कमेटी के प्रधान हरमीत सिंह कालका ते उन्हां दे होर साथी आगुआं नूं जवाब दिता है। उन्होंने कहा कि हरमीत सिंह कालका मरहूम सरदार प्रकाश सिंह बादल के सन्मान वापस लैन की गल कर रहे हैं, जो आप हमेशा पंथ विरोधी कार्रवाइया करते आए हैं। उन्होंने कहा कि भाई कौंके के परिवार नाल अकाली दल खड़ा है ते अगे भी खड़ा रहेगा, तुहाडियां इह कोशिशां नाकाम साबित होणगियां। अज कल जथेदार गुरदेव सिंह जी कौंके उन्हों का जो मसला बड़ा गंभीर मसला है, जिस तरह तस्वीर दे के उन्होंने कतल किया गया और जिस तरह लहश उन्होंने जी सी वो गायब कर दी गई और जो बहुत पुराना केस है, अब उसके बारे जिन्होंने कौम के कोई पुछ पड़ताल नहीं हैगी, उन्होंने एक मौका मिलया कि दोबारा असं अकाली दल के खिलाफ पंडी प्रचार कर सकिए। कल दिल्ली के रकाबगंज साहब के हाल के एक मीटिंग हुई है, उस मीटिंग दे विच जितने भी पंजाब के लोगों वालों तुरकारे हुए लीडर सन अकाली अपने खवाते सन वो सारे का जमाड़ा उत्ते सी। दिल्ली के घट्टो घट 20,000 इश्तहार लाए गए सन कि इस समागम के सारे जरूर हाजरी भरो, पर गजब की गल है, असी दावे नाल कह सकते हैं कि दिल्ली की संगत विचों शायद 40 बंदे भी नहीं सन हाजिर होते। उस साल के वो 150-200 बैठने की जगह जड़े इन्हों के अपने सेवादार रही इन्होंने अपने बंद और पंजाब तो आए बंद और जितने तक मेरी रिपोर्ट है कि पंजाब तो जो बंदे आए वो सारे कोई 10,000 कोई 25,000 कोई 35,000 भी बंदा लैके आए हुए, साडा किराया लगा पेट्रोल लगी है बंदे लैके आए। पर असल गल मैं कहना चाहना एक कॉन्फ्रेंस इन्होंने की थी क्यों और दिल्ली क्यों की थी? अज तक दिल्ली के सन 80 तो बाद या 47 तो बाद कई सिंह शहीद होए, अज तक किसी ने उन्होंने याद में कोई समागम नहीं किया सवाए संत जरनैल सिंह पिंडवाले के अलावा, किसी का कोई समागम नहीं होया। मैं कह देना चाहना जेडे सज्जन उत्ते बोले भावें भाई मोहकम सिंह है भावें गुरदीप सिंह है भावें रामू वाली है, मैं तो सारे नाल बड़ा वर्तिया हो सारे जानता, मैं जो रामू वाली गल करा उसका सारा पोतड़े खोलना तो फिर बड़े पुराना तकरीबन 40-45 साल की गलबात हैगी सारी खत्म हो जाएगी। पर इन्हों के बारे जोड़े शब्द सरदार कृष्ण सिंह सुरजीत ने मैं अज तो 14-15 साल पहले कहे सन वो मैं सारे याद आ गए कल जो रामू वाली बोल रहा है, जड़ी गल उसने एक प्रेस वाले कही वो मैं इतने दोहराना नहीं चाहता, पर मैं ये नहीं समझता सी कि रामू वाली इतना गिर के भी यह जेल अपील कर सकता। जानता बड़ी चंगी तरह गुरदीप सिंह भाई मोहकम सिंह उन्होंने बहुत चंगी तरह जानता, ये मैं ये दसन इन्हों की पिछले 40-35 साल तो कौम के लिए गेन की है सफलता की है, कोई ऐसा काम किया ने जिन कौम फायदा पहुंचा हो, कोई सफलता इन्होंने मिली हो, जेड़े इकट्ठ इन्होंने किते तरन तारण के कोल लखां दे कट होए, बस एक दिन की वाह वाह लैके छुट्टी करके बिल्कुल ना किसी नूं जथेदार बना सके ना ला सके ना कर सके है जी, और कौम नूं बेवकूफ बना के उतना के चलते बने, उहदे पिछे कड़ियां ताकतां सन मैं नहीं पता। पर मैं ये कहना चाहता गुरु का वास्ता जे सिखां दी इको एक बाल्टी श्रोमणी अकाली दल है उसनों कमजोर करोगे गुरु तुहानू कदी माफ नहीं करेगा, बिल्कुल नहीं माफ करेगा। जितों तक तलक हैगा बीबी तिवाड़ी की रिपोर्ट का, वो तुहाडे पांच बंदिया ने कहने उस बीबी तिवाड़ी नूं लाया गया, उसने रिपोर्ट बनाई, मैं कोई इत्थे किसी की तरफदारी वाली गल नहीं, मैं सिर्फ इतिहास दोहरा रहा हाँ। इस गल के मेरे को सबूत ने कि समुची अकाली लीडरशिप जब
जथेदार घोंके साहब नूं गिरफ्तार किया गया तो उन्होंने प्रोटेस्ट भी किया तो उन्होंने घर भी गए उत्थे उन्होंने ना कि उन्होंने धरने भी मारे जब भोग सी तभी टोड़ा साहब बादल साहब सारी लीडरशिप गई सी पुलिस ने अगे तक नहीं सी जान दिता इन्हां चो कौन सी अपने दस सकते हैं फोटो बे घोंके दे हक विच किहड़ा धरना मारिया ते किहड़ी हक की आवाज उठाई। दूसरी मैं गल अपने तौर पर कहना चाहना और रिपोर्ट लीक होने तो बाद तुसी पिछले 13 साल क्यों चुप रहे क्यों नहीं उस रिपोर्ट नूं दोबारा तरजीह किया भी चलो जी वह बीबी तिवाड़ी की रिपोर्ट गलत है ठीक है दोबारा जितने भी मुख्यमंत्री होए हैं जी इन्होंने सारे के तरवे चिट्टे हुए ये क्यों नहीं गए जी उन्होंने को भी रिपोर्ट दोबारा लीक करो और इस पर एक्शन लिया जाए। इस वास्ते मकसद इन्हों का हैगा कि जिहड़ा अकाली दल मुर्ख है तगड़ा हो रहा है सिर्फ कौम समझ गई है भाई जे अकाली दल खत्म हो गया तो सिखां दी गल करने वाली कोई पार्टी नहीं रहनी सिखां दी गल किसे करनी नहीं है। जो हाल अज मुसलमाना नाल हो रहा शायद साडे नाल सिख बहुत घट गिणती जां शायद साडे नाल तो वध हो रहा है इसलिए भावे असी सारे हिंदुस्तान च बहुत रेजर थिन मजॉरिटी च पर हर पोलिटिकल पार्टी भावे रूलिंग है भावे अपोजिशन वाले सिखा मान सत्कार बराबर देती है ये मान सत्कार अकाली दल करते हुए ये मान सत्कार ता मिलिया है कि एमरजेंसी दे विच सारी ताकत इंदिरा गांधी देंदी सी पर नहीं लई वैसे एमरजेंसी जिहड़ी डेमोक्रेसी दा कतल होया उसनूं बहाल करना है। अज भी श्रोमणी अकाली दल हिंदुस्तान के लोगों के नाल खड़ा है उन्होंने डेमोक्रेटिक वे नाल हक दवा का और मैं उम्मीद है कि सिख कौम हमेशा की तरह श्रोमणी अकाली दल की अगुवाई दे विच जो भी अज हो रहा है उन्होंने तो नजात पाया जाएगा। कांग्रेसी विधायक सुखपाल सिंह खहरा नूं मिलन पार्टी दे सीनियर आगू अज नाभा जेल पहुंचे। पंजाब कांग्रेस इंचार्ज देवेंद्र यादव पार्टी सूबा प्रधान अमरिंदर सिंह राजा विड़िंग विरोधी धिर दे आगू प्रताप सिंह बाजवा ते साबका विधायक कुलजीत नागरा ने खहरा नाल घंटा मुलाकात की। इस मौके देवेंद्र यादव ने कहा कि सुखपाल खहरा चढ़दी कला विच हन पर पंजाब सरकार सोड़ी राजनीति दे सहारे विरोधी धिरां नूं चुप करवाउण दे यतन कर रही है पार्टी पूरी तरह खहरा नाल खड़ी है। यादव ने आप नाल गठजोड़ जां नवजोत सिंह सिद्धू संबंधी सवालों के जवाब देने तो इनकार कर दिता। साबका विधायक कुलजीत नागरा ने प्रेस नाल गलबात करदिआं कहा कि भारत भूषण आशू की गिरफ्तारी मौके जिला पद्धरी प्रदर्शनों की तरह हुण भी विरोध प्रगट किया जाएगा। नवजोत सिद्धू का मामला पार्टी का अंदरूनी मामला है तो इस बारे जथेबंदी के बाहर गल करना ठीक नहीं। आप नाल गठजोड़ बारे भी स्पष्ट किया कि पार्टी के सूबा आगुआं अते वर्करां समेत सब ने अपने विचार हाईकमान नूं दस दिते हन। ਸਾਹ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਖੁਦ ਤਿੰਨ ਵਾਰ ਦੇ MLA ਦੇ ਲੀਡਰ ਆਫ ਦੀ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਪਹਿਲੇ ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਇੰਨੀ ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਦੀ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਵਾਇਲੇਸ਼ਨਸ ਹੋਣ ਕਿ ਉਸ ਦਿਨ ਝੂਠਾ ਇੱਕ ਕੇਸ ਦਾਇਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਤੇ ਉਸ ਕੇਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਬੇਲ ਲੱਗੀ ਸੀ ਉਸ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪੂਰਨ ਫੇਥ ਸੀ ਜੁਡੀਸ਼ਰੀ ਤੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਯਕੀਨ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡਾ ਸਾਥੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੱਲ ਵੇਲ ਤੇ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਏਗਾ। ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਮੰਨ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕੱਲ ਇੱਕ ਆਨਰੇਬਲ ਕੋਰਟ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਦਲੀਲ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਜੀ ਪੁਲਿਸ ਇਸ ਟਾਈਮ ਰਾਜਸਥਾਨ ਫਿਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਜੋ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਈ ਹੈ ਉਸ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ ਝੂਠਾ ਸ਼ਡਿਅੰਤਰ ਸਾਹ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਜੀ ਤੇ ਰਚਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਆਪ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਲਿੰਕ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਲਾਰੈਂਸ ਬਿਸ਼ਨੋਈ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਜੱਗੂ ਭਗਵਾਨਪੁਰੀ ਇਸ ਤੋਂ ਹੋਰ ਅਨਫੋਰਚੁਨੇਟ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਸਮੁੱਚੀ ਪਾਰਟੀ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਕਾਂਗਰਸ ਸਾਰੀ ਸਾਡੀ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਕਾਂਗਰਸ ਸਾਰੀ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀ ਨਾਲ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਪੂਰਨ ਫੇਥ ਹੈ ਸਾਡੇ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਸਿਸਟਮ ਉੱਤੇ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਪਰਸਨਲ ਅਪੀਲ ਐਜ਼ ਲੀਡਰ ਆਫ ਦੀ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਸਾਡੇ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਚੀਫ ਜਸਟਿਸ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਕਾਈਂਡਲੀ
ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਇੰਟਰਵੀਨ ਕਰੋ। ਇਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੈਡਿਅੰਤਰ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਰਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਇੰਟਰਵੀਨ ਕਰਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਨਰੇਬਲ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੀ ਖੁਦ ਤੁਹੀਨ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼, ਕੋਰਟ ਨੂੰ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ ਗਲਤ ਰਸਤੇ ਵੱਲ ਇਹ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਡੈਮੋਕਰੇਸੀ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਸਹੀ ਮਾਇਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸੈਂਟਰ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕਰ ਰਹੀ ਉਹੀ ਗੱਲ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਪੰਜਾਬ ਚ ਕਰ ਰਹੀ। ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਖਦਸ਼ਾ ਹੈ ਕਿ ਲਾਰੈਂਸ ਬਿਸ਼ਨੋਈ ਦਾ ਤੇ ਜੱਗੂ ਭਗਵਾਨਪੁਰੀਆ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਕੋ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਕੋਈ ਸਖਤ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਤੇ ਕੇਸ ਰਜਿਸਟਰ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ 6 ਮਹੀਨੇ ਜਾਂ ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਪੱਕੇ ਤੌਰ ਸਤਿ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਬਾਹਰ ਨਾ ਆ ਸਕੇ।